Good morning, student. Welcome to the TSN school. Children, today we will read chapter 5 Sound of Vowel E. Chapter 5 Sound of Vowel E. तो बच्चों आज से हम चैप्टर 5 साउंड ऑफ वॉवेल ई स्टार्ट कर रहे हैं। ई की साउंड जो होती है बच्चों वो हिंदी में ए सुनाई पड़ती है। ए की जैसे अपन ए से एडी लिखते हैं बच्चों, ए से एडी जो होता है तो उसकी आवाज़ कैसे होती है ए। कैसे रीड करते हैं उसको हम ए। तो ई की साउंड ए सुनाई पड़ती है। ठीक है, तो यहाँ पे जितने भी वर्ड्स दिए हैं आज हमारे को इस चैप्टर में वो ई साउंड वाले मतलब ए साउंड वाले वर्ड्स हैं जिसमें सब में ई लिखा गया है। फाइन, लेट स्टार्ट। लुक एंड रीड लाउडली। इनको सबको देखिए वर्ड्स को और उसके बाद में हम लाउडली रीड करेंगे, पढ़ेंगे। चलिए, BED बैड। क्या बोला हमने? BED बैड। अब कौन सी साउंड सुनाई पड़ रही है हमको? ए, बैड। ए से एडी वाली जो होती है बच्चों वो साउंड सुनाई पड़ती है ना, जो हिंदी में हम ए से एडी लिखते हैं। नेक्स्ट DEN डैन। और एक बात बच्चों मैंने कल भी आपको बताई थी कि आपको हर एक स्पेलिंग को, आपको हर एक वर्ड्स को आपको इस तरह से पॉइंट आउट करके एक एक लेटर को इस तरह से अपनी पेंसिल से इस तरह से रीड करना है। ठीक है ना, एक एक अक्षर को आपको इस तरह से पेंसिल रख के फिर पढ़ना है ताकि आपको स्पेलिंग भी लर्न होगी और आपको रीडिंग करना भी आ जाएगा। ठीक है, और एक चीज़ और समझ आनी है बच्चों, कल हमने साउंड ऑफ वॉवेल ए किया था तो ए की साउंड हमें क्या सुनाई पड़ती है? अ। सुनाई पड़ती है एक की साउंड अ, जैसे हिंदी में अ से अनार जो अ लिखते हैं वो। ठीक है, और ई की साउंड देखिए बच्चों ए। क्या होती है? ए से एडी। देखो फिर से PEG पैड, PET पैड। सुनाई आ रहा ना, ए सुनाई पड़ रही, पैड। ठीक है, नेक्स्ट HEN हैन। तो आप जब रीडिंग करें बच्चों तो अच्छे से बोल के, तेज आवाज़ में बोल के इस तरह से रीडिंग करना कि आपको सुनाई पड़ेगा साउंड में कि हमें ए की आवाज़ सुनाई पड़ रही है। जहाँ भी ई आ रहा है तो वहाँ ए की आवाज़ सुनाई पड़ेगी। ठीक है, तो ये साउंड ऑफ वॉवेल ई कहलाता है। नेक्स्ट HEN हैन, JET जेट, NET नेट, LEG लेग, RED रेड, TEN टेन। एंड नेक्स्ट RED रेड। रेड मतलब आपको पता होगा बच्चों लाल, है ना, ये कलर का नेम है, रेड मीन्स लाल। नेक्स्ट HEN हैन, हैन मीन्स मुर्गी। नेक्स्ट TEN टेन, 10 होता है वो नंबर। नेक्स्ट JET जेट, JET जेट। नेक्स्ट BED बैड, BED बैड। नेक्स्ट DEN डैन, DEN डैन, डैन मीन्स गुफा। नेक्स्ट NET नेट, नेट मीन्स इस तरह की जो जाली होती है बच्चों उसको नेट बोलते हैं। नेक्स्ट PEN पैन। नेक्स्ट देखिए नीचे लास्ट PEN पैन। राइट, नेक्स्ट टर्न योर पेज। देखिए फनी ड्रिल और भी वर्ड्स दिए हैं यहाँ पे। मोर वर्ड्स विथ ई साउंड, ये और वर्ड्स दिए हैं जो ई साउंड वाले हैं। चलिए रीड करते हैं। EDET, EGEG, ENN, ETET, ELLL, EST एस्ट। क्या साउंड बोलेंगे इसको? एस्ट। चलिए नेक्स्ट BED बेड, BEG बैग, DEN डैन, GET गेट, BELL बेल, BEST बेस्ट, FED फैट, EGG एग, HEN हैन, BET बैट, TELL टेल, NEST नीचे देखिए NEST नेस्ट। नेक्स्ट लाइन RED रेड, KEG कैग, MEN मैन, PET पैट, SELL सेल, REST रेस्ट, LED लेट। नेक्स्ट देखिए इसके आगे लाइन्स बच्चों LEG लैग, PEN पेन,
JET जेट, WELL वेल एंड लास्ट है CHEST चेस्ट। चलिए लास्ट लाइन रीड करते हैं। आप भी इस तरह से बोल बोल के अच्छे से तेज आवाज में बोल बोल के रीड करेंगे, पढ़ेंगे। WED वेट, PEG पैग, TEN टेन, SET सेट, HELL हेल, PEST पेस्ट। राइट, चलिए नीचे देखिए पिक्चर्स में भी दिए हैं वर्ड्स, पिक्चर्स के साथ वर्ड्स दिए हैं। फर्स्ट NET नेट, MEN मैन। बच्चों MAN जब होता है, यहाँ पे जब A आता है तब वो एक आदमी के लिए होता है। MAN मैन मीन्स एक पर्सन है ना, एक आदमी। और यहाँ पे MEN E आया है बच्चों, तो मतलब एक से ज़्यादा, टू और ज़्यादा, उससे ज़्यादा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए BELL बेल। फाइन, चलिए नेक्स्ट चैप्टर, नेक्स्ट पेज पे आइए। इसके बाद ई साउंड वाला जो अभी हमने चैप्टर किया बच्चों, उसके बाद उसी की वर्कशीट आ रही है ना, जो अभी हमने ई साउंड किया इसमें ये वर्कशीट दी है। अब अपन ये वर्कशीट फिल करेंगे। सी द पिक्चर एंड राइट द मिसिंग वॉवेल। आपको ये पिक्चर ध्यान से देखनी है, फिर इनके जो नेम होते हैं उनकी स्पेलिंग यहाँ पे नीचे दी गई है, नेम दिए गए हैं, स्पेलिंग, और इसमें बीच में फिलिंग द ब्लैंक्स दिए गए हैं। यहाँ पे आपको मिसिंग वॉवेल मतलब आपको वॉवेल लिखना, और वॉवेल कौन सा आएगा, यहाँ पे ई आएगा। कौन सा लिखना है, ई। तो आपको इस सब में ई वॉवेल ई लिखते जाना है, और कौन सा, स्मॉल ई है ना, स्मॉल ई आपको यहाँ पे सब पे फिल करना है। ठीक है, अब इसको रीड भी करते जाते हैं और हम फिर इसको फिल करते हैं। BED बेड, PE यहाँ पे क्या लिखेंगे, ई, स्मॉल ई, PET पेट, नेक्स्ट NET नेट, नेक्स्ट JET जेट, PEN पेन, TEN टेन। ऐसे रीडिंग भी करना बच्चों, लिखते भी जाना है और आप इस स्पेलिंग को पूरी पढ़ेंगे भी। नेक्स्ट EGG एग, NEST नेस्ट, और लास्ट है WELL वेल। ठीक है, WELL वेल। नेक्स्ट देखिए बच्चों, इसके नीचे आपको एक और एक्टिविटी दी है करने को, जैसे हमने साउंड ऑफ वॉवेल ए में की थी उसी तरह से। देखिए इसको पहले रीड करते हैं। राइट ई साउंड वर्ड्स अंडर ईच कॉलम विथ द हेल्प ऑफ द वर्ड्स गिवन बिलो। बच्चों आपको ई साउंड वाले वर्ड्स यहाँ पे इस कॉलम के अंदर सारे दिए हैं। देखो ये सारे ई साउंड वाले वर्ड्स आपको दिए हैं। ठीक है, अब आपको नीचे जो यहाँ पे कॉलम्स बने हुए दिए हैं ना, यहाँ पे जो कॉलम्स दिए हैं इनमें आपको इनमें से ई साउंड वाले वर्ड्स को फाइंड आउट करके सेलेक्ट करके और यहाँ पे आपको फिल करना है, लिखने है ना, यहाँ पे आपको लिखना है। जैसे अब यहाँ पे दिया ET, तो जिस इनमें से जिन वर्ड्स में ET वर्ड आता है, ठीक है ना, वो आपको वो स्पेलिंग आपको यहाँ पे राइट डाउन करनी है, यहाँ लिखनी है। इसी तरह से EG वाले लिखने हैं यहाँ EN वाले और यहाँ EST। ठीक है, लेट्स स्टार्ट। पहले हम ET वाले यहाँ पे वर्ड्स देखते हैं और यहाँ राइट डाउन करते जाएंगे। जैसे फर्स्ट दिया है JET, देखो इसमें ET वर्ड आ रहा है बच्चों, है ना, तो अब आपको यहाँ पे लिखना है, इस तरह से नीचे लिखना है JET जेट। नेक्स्ट और देखिए ET ये रहा बच्चों, ये वाला एक और हमने फाइंड आउट किया है GET गेट, है ना। अब यहाँ हम लिख देंगे नीचे इसमें GET गेट। नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट वर्ड है बच्चों, फिर से फाइंड आउट करते हैं ET वाले, ये रहा NET नेट, NET नेट लिखेंगे हम यहाँ NET नेट। आपको इन्हीं में से देख के लिखना है ना। चलिए नेक्स्ट EG वाले हम फाइंड आउट करेंगे। EG किस में आता है, ये रहा PEG पैग, यहाँ लिखेंगे PEG पैग। नेक्स्ट है PEG वाले, देखिए बच्चों ये रहे KEG, यहाँ लिखिए KEG। ठीक है, आप खुद से करेंगे ये सब काम बच्चों। नेक्स्ट है और देखिए EG, ये रहा बच्चों LEG लेग, LEG लेग। ठीक है, तो ये आपको खुद से ही करना है बच्चों, है ना, पेरेंट्स से नहीं करवाना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम EN वाले वर्ड्स ढूंढते हैं। ये रहा फर्स्ट है TEN टेन, तो यहाँ लिखेंगे TEN टेन।
नेक्स्ट देखो EN, H, ये बताओ HEN हैन, HEN हैन। और नेक्स्ट है DEN डैन, वो नीचे लिखेंगे हम DEN डैन। आपको 3 कॉलम्स है बच्चों, यहाँ पे लिखेंगे DEN डैन। चलिए अब लास्ट है बच्चों EST, EST वाले फाइंड आउट करेंगे हम। फर्स्ट तो ये रहा REST, लिखेंगे यहाँ पे REST रेस्ट। दूसरा देखिए NEST, NEST नेस्ट। नेक्स्ट है BEST बेस्ट। ठीक है, वो ये हमने लिख दिया। तो इस तरह से आपको ये वर्क पूरा कंप्लीट करना है। आपको इसी में से वर्ड्स को देख के और यहाँ पे लिखने हैं। ठीक है, और खुद से आप काम करेंगे बच्चों, ये पेरेंट्स से नहीं करवाएंगे, आपको अपने आप करना है। और इस चैप्टर को आप पूरा रीडिंग करेंगे। ठीक है ना, पेरेंट्स की आप हेल्प ले सकते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो अपने पेरेंट्स की हेल्प लीजिए, है ना। और ये अपने आप से खुद करेंगे, रीड कर करके, बोल बोल के आपको लिखना है। फाइन, थैंक यू।